डियर फ्रेंड्स, मैंने मीशो से एक ड्रेस मंगवाई थी। अभी अनबॉक्सिंग करते हैं उसका। और यूजुअली मीशो में बहुत सस्ते में बहुत अच्छा प्रोडक्ट होती है, लेकिन कभी गारंटी एज्यूम नहीं कर सकते कैसे निकलते। देखते हैं कैसे है। ओके, दिखने में एकदम फ़ोटो में जैसे दिखाया वैसे के वैसे ही है। ओके, खूबसूरत भी है। मुझे नियर अबाउट 500 में ये मिल गया। लिंक नीचे है, आप बाई कर सकते हैं।